First of all, very good morning class. I hope you all are well. My appeal to you all that you should save yourself as well as your family. I advise you that if it is not required, don't go outside and protect yourself and your family from this deadly disease called Omicron, or you may say coronavirus. You have to follow all the guidelines as per the government. And study hard for your upcoming exam. Your exam might be start from 4th of Feb. So before that, we have to bind up the syllabus. Okay, moving on. Yesterday, I have sent you the recording as well as the notes, part one, okay? Yesterday, I sent you the part one notes. So today, I'll also send you the part two notes as well as YouTube video recording. You have to watch the recording, okay? All of you watch the recording. It is very important. Got it? Second thing is that you have to write the notes, okay? And third and the most important thing is that do the programming. I told you the app, everything, okay? And send me the output. I also support every student every time. I always available, okay? So if you find any difficulty to code, you just send a screenshot in the group and I will give you the solution, okay? Any problem? No, sir. All of you, nobody will in this class, if anyone didn't will not give me the program, then I will observe him and I will not give any marks. Okay. In computer, you have to be very diligent. You know that the world is now going to be computerized. So it's your responsibility that you have to be very well equipped in programming. Okay. I am always available for you and all. I'll provide you all sort of support. But if you are not performing well, I will not going to help you, okay? Now, yesterday they have completed if statement. Now today, I will going to explain you the extended topic of if, that is nested if, okay? Today we are going to discuss nested if, okay? Nested if. What is nested if? Okay, nested if. Nested if means if under if, okay, if this condition is true or else we have to go to next condition, okay. So we will call it as if else. We have even called this nested if is as if else, okay. We will also known this name as if else. हम इसको किस और नाम से जानते हैं इफ एल्स के नाम से जानते हैं किस नाम से जानते हैं इफ एल्स कंडीशन ओके वी विल नो दिस कंडीशन एज इफ एल्स कंडीशन हैव यू गॉट माय पॉइंट स्टूडेंट यस सर हम इफ एल्स कंडीशन को और किस नाम से जानते हैं नेस्टेड इफ एल्स कंडीशन के नाम से जानते हैं ओके बेसिकली इसमें करना क्या होता है इसमें करना ये होता है मैं आपको सिंटेक्स बताता हूँ आपको पूरी बात क्लियर हो जाएगी आप हम लोगों ने कल इफ कंडीशन पढ़ी थी राइट उसका प्रोग्राम भी बनाया था आपने एक प्रोग्राम बनाया था मैंने दो प्रोग्राम बताए थे आपको बनाने के लिए पर आपने एक ही प्रोग्राम बनाया था दूसरा प्रोग्राम भी कल बनाइएगा आज बना के भेजिएगा मुझे ठीक है ओके गॉट इट नाउ हम आपको बताते हैं नेस्टेड इफ क्या होता है देखिए नेस्टेड इफ का मतलब ही होता है इफ के अंदर इफ ओके इफ के अंदर इफ इसमें करना क्या होता फिर से बताता हूं देखिए इसमें करना ये होता है कि सबसे पहले होता है नेस्टेड इफ या इसको इस नाम से जानते हैं इफ एल्स इसको एक नाम और क्या होता है इफ एल्स स्क्रीन नहीं स्क्रीन नहीं आ रही है ओके आने तो चाहिए बेटा अब आ रही स्क्रीन देखो नो सर नहीं आ रही है नो सर अभी आ रही है आ गई सर यस अब आ रही है देखिए नेस्टेड इफ में क्या होता है मैं बताता हूँ नेस्टेड इफ में क्या होता है मान लीजिए कोई कंडीशन इफ है क्या है इफ यहाँ पे कोई कंडीशन दी हुई है
ठीक है ओके कंडीशन है कोई वो अगर ट्रू है तो यहां पर एग्जीक्यूट करेगा वरना वरना क्या एग्जीक्यूट हो जाएगा ये वाला पार्ट ओके वरना क्या वाला पार्ट एग्जीक्यूट हो जाएगा ये वाला ओके यानी कि इफ कंडीशन इज ट्रू इफ दिस कंडीशन इज ट्रू इफ दिस दिस कंडीशन इज ट्रू दिस कंडीशन इज ट्रू अगर ट्रू अगर इफ वाली कंडीशन ट्रू है तो ये एग्जीक्यूट होगा वरना क्या एग्जीक्यूट होगा एल्स वरना क्या एग्जीक्यूट होगा एल्स वाला पार्ट एग्जीक्यूट होगा है ना यानी ट्रू और फॉल्स वाली कंडीशन है या तो ट्रू होगा या फॉल्स होगा अगर इफ ये वाली कंडीशन सही है तो ही एग्जीक्यूट होगा वरना ये वाला कंडीशन एग्जीक्यूट नहीं होगी वरना ये फॉल्स वाली कंडीशन होगी ठीक है एग्जीक्यूट होगी ठीक है आई बताओ ना एक बार में एक ही कंडीशन एग्जीक्यूट होगी या तो इफ होगी या एल्स होगी गॉट माई पॉइंट एक बार में एक ही कंडीशन एग्जीक्यूट होगी या तो इफ वाली कंडीशन एग्जीक्यूट होगी या तो एल्स वाली कंडीशन एग्जीक्यूट होगी इसीलिए इसको क्या बोलते हैं नेस्टेड इफ एल्स क्या बोलते हैं नेस्टेड इफ एल्स गॉट इट बताइए यस सर तो नहीं बात यस सर ठीक है एक प्रोग्राम बना के दिखाता हूं ताकि आपको पूरी बात क्लियर हो जाए ठीक है ओके हम दिखाते हैं आपको एक स्क्रीन शेयर करता हूं मैं आपसे बच्चों स्क्रीन दिख रही है आपको प्रोग्रामिंग वाली कैन सी द स्क्रीन नो सर नहीं दिख रही है नो सर ओके नो सर क्या दिख रहा है आपको सर चैप्टर 16 जंपिंग ये वाला चैप्टर 16 अच्छा नोट्स देख रहे हैं सर दिख रहा प्रोग्रामिंग वाली ये दिख रहा है ठीक है कोई दिक्कत नहीं सबसे पहले मैं लिखता हूं हैश आ गया बच्चों आ गया बच्चों आज कुछ नेटवर्क इशू हो रहा है इसलिए परेशान मत होइए ओके स्क्रीन दिख रही है आप लोगों को नो सर नो सर नो सर नो सर ओके अब क्या दिख रहा है कुछ नहीं दिख रहा है ब्लैंक कुछ नहीं अरे वेट नो सर वेट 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 सर आपने अपना कैमरा ऑफ कर रखा है नहीं मेरा कैमरा बिल्कुल ऑन है पर नेटवर्क इशू की वजह से आपको कुछ दिख नहीं रहा इतनी सी बात है आई बात समझ बात आप दिखा कुछ नहीं अभी भी नहीं दिखा कुछ नो सर अब नो सर कुछ नहीं है नो सर ओके वेट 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 ओके चालू है अभी कुछ दिखा नो सर ओ सर अब दिख रहा दिख रहा सर ठीक है दिख रही स्क्रीन ठीक है लेकिन सर आप दिख रहा है तो स्क्रीन नहीं आ रही स्क्रीन नहीं दिख रही है आप दिख रहा है ओके आप भी नहीं दिख रहा है ये सर आप भी दिख रहे हैं अभी भी दिख रहा अब दिख रहा हूँ अब दिख रही स्क्रीन नो सर स्क्रीन नहीं दिख रही नो सर क्या दिख रहा आपको जो दिख रहा मुझे इसका स्क्रीनशॉट भेजिए जरा मैं देखना चाहता हूँ क्या दिख रहा आपको प्रॉब्लम आ क्या रही है आई जस्ट वांट टू सी आज की क्लास में रिकॉर्ड करके भेज दूंगा डोंट वरी बट मुझे देखना है कि प्रॉब्लम आ कहाँ रही है
सर भेज दिया, आप देख लीजिए हमने। ओके, स्क्रीन शेयर नहीं हो रही है, ये प्रॉब्लम आ रही है ना। चलो शेयर नहीं हो रही है। अब शेयर हुई स्क्रीन, देखिए बच्चों। लो सर, लोडिंग हो रही है। यस सर, हो रही है, स्क्रीन शेयर हो रहा। चलिए ठीक है, यस सर आ गया, हो गया। अब क्या है देखिए, समझते हैं इस बात को। ये मान लीजिए हमने एक बेसिक हमने सिंटैक्स लिख रखा है, ठीक है। अब मैंने एक बेसिक सा सिंटैक्स लिख रखा है, ठीक है। इस सिंटैक्स में क्या है, इस सिंटैक्स में क्या करना है मुझे, मुझे ऐड करने हैं वो लोग उसमें। मुझे क्या करना है बेसिकली, मैं दो एक वैल्यू लेता हूं, यूजर से वैल्यू चेक कराता हूं, ठीक है। प्रिंट एफ, एंटर आ, बैकस्लैश एन ले लो, और दो बार बैकस्लैश एन ले लीजिए, ठीक है, ताकि न्यू लाइन के लिए एंटर आ नंबर, यहां पे स्कैन करा लीजिए नेम, एंटर नंबर, इंट एक वेरिएबल ले लीजिए ए, इंट एन ले लीजिए एक नंबर, ओके। इसको स्कैन कराइए, क्या कराइए, स्कैन कराइए, स्कैन एफ परसेंट डी और एम परसेंट। सर ये जो आप टाइप कर रहे हैं कुछ भी नहीं दिख रहा, क्या सर आप टाइपिंग कर रहे हैं तो दिख नहीं रहा है कुछ, नहीं दिख रहा कुछ भी। आप कुछ दिखा? अभी भी दिखा? दिख रहा, दिख रहा सर, ठीक है। स्कैन एफ लिखा, ठीक है, स्कैन एफ कर दिया मैंने। मैंने एक वेरिएबल लिया एन, उसको एक मैसेज दिया एंटर नंबर, स्कैन करना है, मैंने वेरिएबल ले सर, नहीं दिख रहा है, नहीं दिख रहा है, नो सर। चलिए ठीक है, वेट, अब दिखा, अब कुछ दिखा दर, आप दिख रहे हैं लेकिन अब कुछ दिखा सर, स्क्रीन नहीं दिख रही है, मैं दिख रहा हूँ, तो बहुत बड़ी समस्या है भाई। आवाज जा रही है, हेलो, आप दिखा कुछ, आप कुछ दिखा श्री बच्चों? नो सर, हाँ मैं कुछ नहीं देखा, लोड हो रहा है, लोड हो रहा है, वेट वेट अभी दिखा कुछ? नो सर, लोड हो रहा है। चलिए कोई बात नहीं, अभी आप सुनते रहिए मेरी बात, ठीक है। इसके बाद हम आपको उसकी रिकॉर्डिंग जब भेजेंगे तब आपको वो क्लियर हो जाएगी, ठीक है, फिर आपको उसका आउटपुट भेजना होगा, ओके। हम चेक कराते हैं इफ कंडीशन से, इफ हम, मुझे चेक करना नंबर इवन है कि ऑड है, इफ एन को मैं इवन ऑड कराने के लिए मॉड ऑपरेटर होता है, इसका परसेंटेज का साइन होता है, इक्वल्स टू जीरो। कंपेयर कराते हैं नंबर को, अब आया बच्चों कुछ? आ गया,
ठीक है। यस सर आ गया। एल्स नंबर इज नंबर इज ऑड बच्चों एक प्रोग्राम मैंने बनाया दिख रहा है आपको प्रोग्राम सब बच्चों को बच्चों ये प्रोग्राम मैंने बनाया है इसमें मैंने एक वैल्यू एंटर कराई है ठीक है यूजर से एक वैल्यू मान ली स्कैन फंक्शन से अगर उसको मैंने कंडीशन लगाई है ये कंडीशन है एन मॉड टू ये होता मॉड ऑपरेटर ठीक है चेक बाय मॉड ऑपरेटर मॉड ऑपरेटर मैंने चेक किया कि नंबर इवन है कि ऑड है जैसे मैंने नंबर चेक कराया एन डिवाइडेड बाय मॉड बाय टू इक्वल टू जीरो अगर मॉड करने पर रिमाइंडर ये मॉड ऑपरेटर क्या स्टोर करता है रिमाइंडर रिमाइंडर अगर आपका जीरो आता है तो क्या होगा नंबर इवन होगा वरना नंबर ऑड होगा ठीक है ये प्रोग्राम चेक कराता हूं मैं एक नंबर मैंने देखिए आपको स्क्रीन दिख रही होगी मैं एक नंबर डालता हूं यहां पे सपोज मैं नंबर डालता हूं सपोज 34 देखिए एक नंबर 34 पड़ा हुआ है दिख रहा आपको नंबर ये बच्चों मैंने डाल दिया बताइए इफ कंडीशन में जाएगा एल्स में जाएगा बताइए यस सर किस में जाएगा इफ में कि एल्स में सर स्क्रीन में सिर्फ एफ इफ ही कंडीशन आ रही है एल्स आ ही नहीं रही है एल्स वाली कंडीशन नहीं दिख रही है ये वाली लाइन नंबर 11 नहीं दिख रही है हां नो सर आ रहा है आ रहा है ना तो बताइए इफ में जाएगा एल्स में जाएगा डिवाइड टू से डिवाइड करने पे इफ कंडीशन में टू से डिवाइड करने पर कौन सी कंडीशन ट्रू होगी इफ की एल्स कितना टाइम लगता है नंबर इज इवन नंबर क्या होगा इवन होगा इफ वाली कंडीशन ट्रू हो जाएगी ठीक है इफ वाली कंडीशन पे प्रोग्राम एंटर कर जाएगा ठीक है इतनी बात समझ में आई आपको ठीक है देखिए मैं इसका स्क्रीन आपको स्क्रीन भेज रहा हूं प्रोग्राम पूरा देखिए आपको मैंने ग्रुप में भेज दिया ये चेक करिएगा ठीक है नेट धीमा होने की वजह से ये प्रॉब्लम आ रही है ठीक है गॉट माई पॉइंट इस तरीके से इफ और एल्स कंडीशन वर्क करती है ठीक है तो चलिए ठीक है कितनी बार समझ में आई आप लोगों को यस सर चलिए ठीक है ना यस सर नेट अनस्टेबल होने की वजह से थोड़ा सा इश्यू आ रहा है मेरे साथ चलिए कोई दिक्कत नहीं ठीक है तो आज की क्लास यही वाइंड अप करते हैं ठीक है इफ एल्स वाली कंडीशन के साथ और ये प्रोग्राम बनाइएगा आप ठीक है ठीक है और सब बच्चे मुझे व्हाट्सएप ग्रुप में सेंड करेंगे इन्फॉर्मेशन ठीक है मैं नेट वाला इशू रिजॉल्व करता हूँ आज ओके थैंक यू क्लास yes.